अस्सलाम वालेकुम। आज हम आपके लिए लेके आए हैं GTX 1060 कार्ड। ये मेरे पास पैलेट एडिशन कार्ड है। पैलेट का कार्ड है, डुअल फैन है, बहुत खूबसूरत कार्ड है। एडिशन होगा 10 ऑफ 10 है इस कार्ड की। सिंगल 6 पिन पावर कनेक्टर कार्ड। इस कार्ड को चलाने के लिए सिंगल 6 पिन पावर कनेक्टर रिक्वायर्ड है। बहुत खूबसूरत कार्ड है, जेन्युइन सील कार्ड है। ये 3 GB DDR5 और 1 and 2 बिट का कार्ड होता है। DirectX 12 होता है। पोर्ट्स की बात करते चलें, उसमें 3 DP, एक HDMI और एक DVI पोर्ट होती है। ओवरऑल बहुत 10 ऑफ 10 इस कार्ड की कंडीशन है। और इस पर गेमिंग, एडिटिंग और सॉफ्टवेयर काम भी कर सकते हैं। प्राइस के हवाले से बात करते चले तो मार्केट में जो इस मॉडल की जो करंट प्राइस वो तकरीबन 30,000 है, लेकिन अपने कस्टमर को 28,000 में ऑफर कर रहे हैं। GTX 1060 3 GB DDR5 1 and 2 बिट।